बोर 1500 डाया 35 मीटर दे, ये 1500 डाया का बकेट जा रहा है बोर के अंदर। अभी 24-25 मीटर हुआ है बोर। ये पॉलीमर का पानी दिख रहा है। ये पॉलीमर ये केमिकल होता है, सोडियम होता है, पॉलीमर होता है, पानी में मिक्स करके डाला जाता है कि कोलैप्स बोर कोलैप्स ना हो, बल्कि मिट्टी को रोकने के लिए कि जितना हमारा जैसे 35 मीटर मारना है तो उसमें कंटिन्यू रहे, वो मिट्टी ना गिरे, साइड का मिट्टी जो है उसके लिए पॉलीमर यूज करते हैं। बाकी और जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, जो भी जानकारी चाहिए